अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ माई मुस्तफ़ा और आज ये कि मैं ज़ू में आया हुआ हूँ। ये कि ये ज़ू वाले कैसे इन जानवरों को कैद करके रखा हुआ है, इनसे फ़ायदा नहीं उठा रहे। इन्हें अगर ये फार्म हाउस में रखते तो इनसे इन जानवरों से कितना फ़ायदा होता। इन परिंदों, जानवरों, डियर बियर ये जो रखते हैं इनसे कितना फ़ायदा होता। जब ये ड्रॉपलिंग गिराते तो उससे ज़मीन कितनी अच्छी हो जाती। और मैंने ऐसे अपने पर्माकल्चर में किए कि मैंने ये जानवरों को खुला छोड़ा हुआ है। पर्माकल्चर में वो डस्ट से सॉइल बनाएंगे। अब ये ड्रॉपलिंग्स अपने फेंकेंगे, उनसे मिट्टी अच्छी होगी, वो सॉइल बनेगी और ये घास भी खा लेंगे। जो जानवर होते हैं, हमने मुर्गियाँ भी रख ली। इतने सारे जानवर अब हमारे फार्म पे हो गए हैं। हम आहिस्ता आहिस्ता करके हम मोर भी ले आएंगे, ऊँट भी ले आएंगे, हिरन भी ले आएंगे। ऐसे करके काफ़ी सारे जानवर लाएंगे। हॉर्स भी ले आएंगे, हॉर्स राइडिंग भी किया करेंगे। तो ऐसे करके काफ़ी सारे जानवर लाएंगे और ये हमारी ज़मीन भी अच्छे कर देंगे। जो हमारे पर्माकल्चर पे जानवर है उनकी भी वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये कि ये अंडरग्राउंड पंप है, इससे ये मुर्गियों को पानी मिलते हैं। ये कि ये केजेस हैं और ये हैंड्स हैं, ये टर्की है वो पीछे, और ये टोकरे ये रात को हम इनके ऊपर कर देते हैं ताकि ये गीदड़ वगैरह इन्हें खा ना जाए। ये कि ये हैंड्स अपनी जॉब कर रही हैं, ये पर्माकल्चर में अपनी जॉब कर रही हैं, ज़मीन खोद रही हैं, कीड़े खा रही हैं और अंदर से ज़मीन अच्छी भी हो रही है, नरम भी हो रही है। और हम तो लाहौर में बैठे हुए हैं, ये अपने फार्म पे काम कर रही हैं, ये जॉब कर रही हैं अपनी। ये देखें, ये आज की ताज़ा फुटेज है, ये पर्माकल्चर चाहिए। ये कि ये केजेस में ये अंडे देती हैं, ये गूज हैं, देखें वो पीछे। आप ये देखें बैकग्राउंड में देख रहे हैं कि कितनी बड़ी बड़ी घास है। पहले यहाँ 10 दिन पहले भी यहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी घास थी, इनने सारी ख़त्म कर दी। हम आहिस्ता आहिस्ता करके इन्हें आगे मूव करते जाएंगे। ऐसे हम इसे पूरे फार्म के चारों तरफ घुमाएंगे साल में और ये पूरी घास ख़त्म करते रहेंगे। इस तरह अल्लाह ताला का निज़ाम हमारे लिए काम करते हैं। इतने सारे डिकोर अगर ये मेरे पास होते तो मैं पर्माकल्चर में 1 एकड़ ज़मीन 1 महीने में इतनी अच्छी कर दूँगा, डैट से सॉइल बना दूँ और ये 1 महीने में इतनी अच्छी ज़मीन कर देंगे, घास सारी निकाल देंगे। ये देखें, ये कितने सारे डिकोर हैं। ये देखें अब ये कैसे खाने के पीछे पड़ते हैं। ये कि ये घास है, शहरों में ऐसे करते हैं कि वो लॉन बनाते हैं, खादें डालते हैं और उसे बाद में सारी घास को उतारते भी हैं वो मशीन से। हमारे पर्माकल्चर में ऐसा नहीं होता। हमारे पर्माकल्चर में तो बर्ड्स घास खाते हैं, ड्रॉपिंग डालते हैं, सॉइल भी बन जाती है, वो घास भी उतर जाती है और इन्हें खाने डालने की ज़रूरत भी नहीं होती और घास भी निकल जाती है। तो आप मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।